नमस्कार साथियों, लक्ष्मी साइंस एंड मैथोलॉजी में मैं योगेश पाठ ने एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, मैं आज आपको खर्राटे से निजात पाने के लिए कुछ रामबाण उपाय बताने वाला हूं, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन के बटन को जरूर दबा दें। ये आने वाले दिनों में बहुत जरूरी वीडियो आपके लिए लेकर आने वाला हूँ, इसी सूचना सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, खर्राटे की ऐसी बीमारी है जो जो लेता है उसको कोई पता नहीं चलता, लेकिन जो साथ में सो रहा है उसको काफी दिक्कत होती है, उसकी नींद उड़ जाती है। कई बार तो सफर में जाते हैं तो हंसी का पात्र बन जाते हैं, क्योंकि कई तरह के अलग अलग आवाजें निकालती खर्राटों में से जो हंसी का पात्र बना देता है खर्राटे लेने वाले को। दोस्तों, खर्राटे आने का कारण सबसे पहले बता देता हूँ आपको। जब सोते हैं तो सोते वक्त सांस लेते वक्त जब एयर फ्लो में किसी तरह की रुकावट आती है तो उसकी वजह से नाक और कंठ में जो टिश्यू होते हैं उसमें वाइब्रेशन होने लगता है, इससे खर्राटे आने लगते हैं। तो खर्राटे को बंद करने के लिए सबसे पहले तो आपको मैं जो चीज बता रहा हूं उसको आप लागू कीजिए। दोस्तों, इसके लिए आप गाय का देसी घी उसको हल्का सा गुनगुना करके 2-3 बूंद दोनों नथुनों में डालें, वो जल्दी आपको इससे राहत मिलेगी। अगर आपके पास देसी घी उपलब्ध नहीं है तो आप अणु तेल, षड़बिंदु तेल, सरसों का तेल, बादाम रोगन तेल, इसमें से कोई सा भी तेल का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा रात में सोने से पहले अगर आप हल्दी वाला दूध पीकर सोएं 1 कप, तो वो भी आपको खर्राटे की समस्या से निजात दिलाएगा। इसके अलावा सोने से पहले अगर अजवाइन की भाप लेकर आप सोते हैं तो उससे भी आपको खर्राटे की बीमारी से छुटकारा मिलेगा। इसके अलावा सोने से पहले अगर आप इलायची चबा लें 2-3 और सो जाएं तो उससे भी आपके खर्राटे नहीं आएंगे। इसके अलावा आपको एक पॉइंट बताने वाला हूँ और 2-3 आसन बताने वाला हूँ, एक प्राणायाम बताने वाला हूँ। इनको आप कीजिए, बहुत जल्दी आपको खर्राटे की समस्या से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, आसन है भुजंगासन और धनुरासन। इसकी छवि भी स्क्रीन पर बता रहा हूँ, इसको आप 2-2 मिनट कीजिए, फिर आप खुद को महसूस हो जाएगा फर्क बहुत जल्दी। इसके अलावा प्राणायाम भ्रामरी प्राणायाम, उसको भी आप रोजाना 2 मिनट शुरू कीजिए और 5 मिनट तक ले जाइए, इससे और भी कई बीमारी में आपको लाभ मिलेगा। इसके अलावा एक पॉइंट है, इसको आप जब सोने जाएं उससे पहले 100 बार यहाँ पर प्रेस करें, उससे भी आपको खर्राटे की समस्या में आराम मिलेगा। ये हमारा जब बाल शुरू हो रहे हैं, ये यहाँ पे 3 उंगली छोड़ के यहाँ पे इस जगह आप इसको दबाइए, 100 बार प्रेस कीजिए और फिर सो जाइए। इसके अलावा आप स्ट्रोंग जो अरोमा वाले होते हैं फूड, लहसुन, प्याज, मूली, उनका भी सेवन कीजिए। और संतरा, केला और अनानास, इनका भी सेवन बढ़ाइए। इसमें मेलाटोनिन नामक का कंटेंट होता है, जिससे नींद बहुत अच्छी आती है और खर्राटे की समस्या में निजात मिलती है। इसके अलावा अदरक और शहद की चाय आप दिन में 2 बार पीते हैं तो आपके खर्राटे की समस्या में बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। और होती कोशिश दोस्तों, जब सोएं तो सीधा ना सोएं, बाई करवट सोएं या दाई करवट सोएं, जब आपको कंफर्टेबल हो। उससे भी आपको खर्राटे लेने में जो आपकी खर्राटे की प्रवृत्ति वो कम होगी धीरे धीरे, और ये उपाय करेंगे तो खर्राटे बिल्कुल बंद हो जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ, जिस पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसके लिए कमेंट भी दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।